प्यारे बच्चों, देखो चूपा चप्स। चूपा चुप्स को हिंदी में छुपा चुप्स कहते हैं। ये मीठी और रंग बिरंगी लॉलीपॉप है। ये है चूपा चुप्स लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो एल्पेनलीबे लॉलीपॉप। एल्पेनलीबे लॉलीपॉप को हिंदी में एल्पेनलीबे लॉलीपॉप कहते हैं। ये दूध और कैरामेल स्वाद की लॉलीपॉप है। प्यारे बच्चों, देखो मेलोडी लॉलीपॉप। मेलोडी लॉलीपॉप को हिंदी में मेलोडी लॉलीपॉप कहते हैं। ये चॉकलेट स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है मेलोडी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो लॉलीपॉप। मैंगो लॉलीपॉप को हिंदी में आम लॉलीपॉप कहते हैं। ये आम स्वाद की मीठी लॉलीपॉप है। ये है आम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो ऑरेंज लॉलीपॉप। ऑरेंज लॉलीपॉप को हिंदी में संतरा लॉलीपॉप कहते हैं। ये संतरे स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है संतरा लॉलीपॉप। लिक प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप। स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप को हिंदी में स्ट्रॉबेरी लॉलीपॉप कहते हैं। ये स्ट्रॉबेरी स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है स्ट्रॉबेरी प्यारे बच्चों, देखो कोला लॉलीपॉप। कोला लॉलीपॉप को हिंदी में कोला लॉलीपॉप कहते हैं। ये कोला स्वाद की लॉलीपॉप है। प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट लॉलीपॉप। चॉकलेट लॉलीपॉप को हिंदी में चॉकलेट लॉलीपॉप कहते हैं। ये चॉकलेट स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है चॉकलेट लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो हार्ट शेप लॉलीपॉप। हार्ट शेप लॉलीपॉप को हिंदी में दिल आकार लॉलीपॉप कहते हैं। ये दिल के आकार की मीठी लॉलीपॉप है। ये है दिल आकार लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो रेनबो लॉलीपॉप। रेनबो लॉलीपॉप को हिंदी में रेनबो लॉलीपॉप कहते हैं। यह रंग बिरंगी लॉलीपॉप है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो स्पाइरल लॉलीपॉप। स्पाइरल लॉलीपॉप को हिंदी में स्पाइरल लॉलीपॉप कहते हैं। ये घुमावदार डिजाइन की लॉलीपॉप है। प्यारे बच्चों, देखो मिनी लॉलीपॉप। मिनी लॉलीपॉप को हिंदी में छोटी लॉलीपॉप कहते हैं। ये छोटे आकार की लॉलीपॉप है। ये है छोटी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो बिग लॉलीपॉप। बिग लॉलीपॉप को हिंदी में बड़ी लॉलीपॉप कहते हैं। ये बड़े आकार की लॉलीपॉप है। ये है बड़ी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो जेली लॉलीपॉप। जेली लॉलीपॉप को हिंदी में जेली लॉलीपॉप कहते हैं। ये जेली जैसी मुलायम लॉलीपॉप है। ये है जेली लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट मिक्स लॉलीपॉप। फ्रूट मिक्स लॉलीपॉप को हिंदी में फलों की मिक्स लॉलीपॉप कहते हैं। ये अलग अलग फलों के स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है फलों की मिक्स। प्यारे बच्चों, देखो सावर लॉलीपॉप। सावर लॉलीपॉप को हिंदी में खट्टी लॉलीपॉप कहते हैं। ये खट्टी मीठी लॉलीपॉप है। ये है खट्टी लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो कैंडी पॉप लॉलीपॉप। कैंडी पॉप लॉलीपॉप को हिंदी में कैंडी पॉप लॉलीपॉप कहते हैं। ये मीठी और कुरकुरी लॉलीपॉप है। लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो मिल्क लॉलीपॉप। मिल्क लॉलीपॉप को हिंदी में दूध वाली लॉलीपॉप कहते हैं। ये दूध स्वाद की लॉलीपॉप है। ये है दूध। प्यारे बच्चों, देखो बबल गम लॉलीपॉप। बबल गम लॉलीपॉप को हिंदी में बबल गम लॉलीपॉप कहते हैं। ये चबाने वाली लॉलीपॉप है। ये है बबलगम लॉलीपॉप। प्यारे बच्चों, देखो आइसक्रीम लॉलीपॉप। आइसक्रीम लॉलीपॉप को हिंदी में आइसक्रीम लॉलीपॉप कहते हैं। ये आइसक्रीम जैसा स्वाद देती है। प्यारे बच्चों, वीडियो यहीं खत्म होती है। पसंद आए तो मुस्कुराना मत भूलना। धन्यवाद।